अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम मज़ीद डिस्कस करेंगे हायर के माइक्रोवेव ओवन मॉडल HGL 30100 पे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप ऑटो मोड पे इसमें कैसे कुकिंग कर सकते हैं। तो मेरे साथ वीडियो के आखिर तक बने रहिए। तो जल्दी से हम माइक्रोवेव को ऑन कर लेते हैं और इसके अंदर मैं थोड़ा सा पानी रखने लगा हूँ, क्योंकि माइक्रोवेव ओवन को खाली नहीं चलाते। तो अभी इसका दरवाज़ा बंद कर दिया। तो ये 9 बटन है, ये ऑटो मोड के हैं। तो सबसे पहले इसमें जो है बेवरेज, आप इसमें बेवरेज तैयार कर सकते हैं। तो इसको क्लिक करें। तो आप 1 कप बनाना चाह रहे हैं तो आपने यहाँ पे एक जो सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपने स्टार्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। ये देखिए, ये 2 मिनट लेगा। इसी तरह अगर आप 1 कप से ज़्यादा कप बनाना चाहते हैं, ये 2 दफ़ा प्रेस किया। तो ये 2 दफ़ा प्रेस किया तो देखिए 2 कप बनेंगे, 3 कप। इस तरह आप इसमें मैक्सिमम 3 कप जो है बना सकते हैं ऑटो मोड पे। यहाँ से आपने 3 सेलेक्ट किया। उसके बाद टाइम वगैरह लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये ऑटो सिस्टम है। दोबारा आपने स्टार्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। तो ये 6 मिनट लेगा, 3 कप बनेंगे। तो अभी नेक्स्ट जो है, अभी स्टॉप का बटन 2 दफ़ा क्लिक करूँगा तो ये रीसेट हो गया। तो अभी नेक्स्ट बटन है पॉपकॉर्न। आप इसमें पॉपकॉर्न बना सकते हैं। तो इसको 1 दफ़ा प्रेस करें तो ये 100 ग्राम पॉपकॉर्न बनेंगे। तो 100 ग्राम पॉपकॉर्न का टाइम होगा, अब स्टार्ट के बटन पर क्लिक करते हैं, 3 मिनट लेगा। ये 100 ग्राम पॉपकॉर्न बनेंगे 3 मिनट में। तो अभी स्टॉप करता हूँ दोबारा। तो इसमें मैक्सिमम आप 100 ग्राम ही पॉपकॉर्न बना सकते हैं। ये 1 दफ़ा प्रेस करेंगे तो 100 ग्राम का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो उसके बाद आपने स्टार्ट वाला बटन क्लिक कर देना है। तो अगला बटन है जी राइस वाला, कि आप इसमें चावल जो है वो पका सकते हैं। तो राइस के बटन पे क्लिक करते हैं। 150 ग्राम, 300 ग्राम, 450 ग्राम, 600 ग्राम। मैक्सिमम आप 600 ग्राम और मिनिमम आप इसमें 150 ग्राम चावल पका सकते हैं। तो यहाँ से आपने वेट जो है वो सिलेक्ट करना है। अगर आपके चावल जो हैं वो 600 ग्राम है तो आपने 600 ग्राम सेलेक्ट करके स्टार्ट वाले बटन पर क्लिक करना है। तो ये 40 मिनट लेगा 600 ग्राम चावल पकने में। तो ये ऑप्शन भी आप समझ गए होंगे। तो अभी नेक्स्ट ऑप्शन पे चलते हैं। 2 दफ़ा स्टॉप का बटन क्लिक किया तो ये रीसेट हो गया। तो नेक्स्ट है केक। आप इसमें केक भी तैयार कर सकते हैं। तो केक वाले बटन को प्रेस करता हूँ। आप इसमें 475 ग्राम का केक बना सकते हैं मैक्सिमम। ये एक ही ऑप्शन है इसमें ना, 475 वाला। इससे कम भी नहीं है, इससे ज़्यादा भी नहीं है। ऑटो मोड पे आप 475 ग्राम केक बना सकते हैं। तो यहाँ से मैंने केक के बटन को क्लिक किया और साथ ही मैंने स्टार्ट के बटन पर क्लिक किया। तो ये देखिए, ये 45 मिनट लेगा केक तैयार होने में, जो 450 ग्राम का केक होगा। तो ये भी आप समझ गए होंगे। स्टॉप वाले बटन पर क्लिक किया। तो अभी अगला बटन है पिज़्ज़ा। आप इसमें जो ऑटो मोड पे पिज़्ज़ा कितना तैयार कर सकते हैं। तो पिज़्ज़े के बटन पर क्लिक करते हैं। 150 ग्राम, 300 ग्राम, 450 ग्राम। मैक्सिमम आप इसमें 450 ग्राम और मिनिमम आप इसमें 150 ग्राम का पिज़्ज़ा तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ से आप 450 ग्राम का सिलेक्ट करें और उसके बाद स्टार्ट के बटन पर क्लिक करें। तो ये 18 मिनट लेगा 450 ग्राम जो है वो पिज़्ज़ा तैयार करने में। अगर तो आपका वेट कम है तो आप 150 ग्राम, 300 ग्राम, तो यहाँ से सिलेक्ट करें और यहाँ से स्टार्ट का बटन क्लिक कर दें। तो अगला बटन है कुकीज़ वाला। इसमें आप कुकीज़ भी तैयार कर सकते हैं। तो इसको 1 दफ़ा प्रेस करें। तो ये देखिए लिखा हुआ है एक, यहाँ एक से मुराद 100 ग्राम है। इसमें 100 ग्राम आप कुकीज़ तैयार कर सकते हैं। तो ये इसमें मैक्सिमम आप 100 ग्राम तक की कुकीज़ तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ से आपने कुकीज़ वाले बटन को प्रेस करना है और उसके बाद आपने स्टार्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। तो ये देखिए 160 डिग्री पे हमारी कुकीज़ तैयार होंगी। ये ऑटो टेम्परेचर उन्होंने सेलेक्ट किया हुआ इसमें। तो अभी नेक्स्ट ऑप्शन है बारबेक्यू। आप इसमें बारबेक्यू कितना तैयार कर सकते हैं। तो इसको प्रेस किया। 100 ग्राम, 200 ग्राम, 300 ग्राम, 400, 500। मैक्सिमम आप इसमें 500 ग्राम और मिनिमम आप इसमें 100 ग्राम जो है बारबेक्यू तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ से आपने उसका वेट सेलेक्ट करना है और साथ ही आपने स्टार्ट का बटन प्रेस कर देना है। तो ये 400 ग्राम के 24 मिनट लेगा। 400 ग्राम अगर आपके बारबेक्यू होंगे तो वो 24 मिनट लेगा। तो नेक्स्ट बटन है वेट डिफ्रॉस्ट, यानी आप
अगर गोश्त वगैरह रखते हैं फ्रिज के ऊपर वाले खाने में, वो बर्फ़ बना होता है, तो उसको आप मेल्ट करना चाहते हैं, उसकी बर्फ़ जो पिघलाना चाहते हैं, तो गोश्त के अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करें और उसके अंदर रखें और ये वाला बटन जो प्रेस करें। 100 ग्राम गोश्त, 200 ग्राम, 300 ग्राम, 400 ग्राम, 500 ग्राम, 600 ग्राम, 700 ग्राम, 800 ग्राम, तो मैक्सिमम आप इसमें 1800 ग्राम यानी 1 किलो 800 ग्राम गोश्त जो है आप पिघला सकते हैं जो बर्फ़ बना हो, और मिनिमम आप इसमें 100 ग्राम गोश्त पिघला सकते हैं। तो यहाँ से आपने उसका वेट सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपने स्टार्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। तो अभी चेक करते हैं ये 1 किलो गोश्त कितना टाइम लेता है। तो ये 1000 ग्राम मैंने सेलेक्ट किया, तो गोश्त के अंदर पानी ऐड करके इसके अंदर रखेंगे और उसके बाद स्टार्ट यहाँ से ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और स्टार्ट का बटन क्लिक कर देंगे। तो ये 22 मिनट लेगा 1 किलो गोश्त को पिघलाने में जो बर्फ़ बना होगा। तो उम्मीद करता हूँ ये भी ऑप्शन आप समझ गए होंगे। तो अभी नेक्स्ट ऑप्शन है रीहीट वाला, कि आप इसमें कोई भी चीज़ गर्म कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ से आप ऑटो मोड पे किसी भी चीज़ को, किसी भी फूड को गर्म कर सकते हैं। तो रीहीट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं। 200 ग्राम वेट, 300 ग्राम, 400 ग्राम, 500 ग्राम, 600 ग्राम, 700 ग्राम, मैक्सिमम इसमें आप 800 ग्राम और मिनिमम आप इसमें 200 ग्राम कोई भी चीज़ गर्म कर सकते हैं। तो यहाँ से आपने इसका वेट सेलेक्ट करना है, इसको 2-3 दफ़ा प्रेस करेंगे, देखें प्रेस किया, 5, 6, 7, 8 जितनी दफ़ा प्रेस करेंगे ऑप्शन आपके सामने आते जाएंगे। आप अपने वेट के मुताबिक यहाँ से सेलेक्ट करें और उसके बाद आप स्टार्ट के बटन पर क्लिक कर दें। तो ये 800 ग्राम कोई भी चीज़ हो उसको गर्म करने के ये 4.5 मिनट लेगा। ऑटो मोड पे कुकिंग करने के लिए लाजमी है कि आप कोई भी चीज़ आप इसमें पकाएं तो उसका वेट पहले कर लें। तो उसके लिए आपको एक तराजू चाहिए होगा, कोई भी चीज़ पैमाना चाहिए होगा किसी भी चीज़ का वेट करने के लिए। तो उसके बाद ही आप ऑटो मोड पे कुकिंग कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा कि आप ये नीचे जो ग्रिलिंग वाले बटन हैं इनके फंक्शन मज़ीद जो एडवांस फीचर हैं वो मैं आपको बताऊँगा। इसमें जो टर्न ग्रिल है, ग्रिल माइक्रो, ये सारे मैं आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में इसके जो एडवांस फीचर्स हैं वो भी आपको बताऊंगा। तो उम्मीद करता हूं कि आज की जो वीडियो है वो आपको समझ आ गई होगी और आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।